जी, मेरा नाम रविकांत पांडे है। मैं बिहार का रहने वाला हूं और फरीदाबाद में मैं प्राइवेट जॉब करता हूं। जी, मैं पिछले 1-2-3 साल से ये सर्दी जुकाम से बहुत ज़्यादा परेशान था और एक जगह करीब 10 जगह से ऊपर फरीदाबाद में 10 डॉक्टरों से इलाज करवाने के बावजूद कोई निजात न मिलने के बाद मैं जीवा आयुर्वेदा में कंसल्ट किया और डॉक्टर अरोड़ा साहब से इलाज करवाने के बाद आज मैं पूर्ण रूपेण स्वस्थ महसूस कर रहा हूं और किसी भी प्रकार का कोई समस्या नहीं है मेरे में, जो कि अभी इतनी भयंकर सर्दी के समय में भी मैं बिना मास्क के कहीं भी घूम सकता हूं। कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं है मेरे पास। जी, 6-7 महीने 8 महीने ट्रीटमेंट चलने पर मैं पूर्ण रूपेण स्वस्थ हो चुका हूं।